आज हैं हम ओशो फॉरेस्ट कालाम में। और ओशो फॉरेस्ट में ये जो रोड है ना, इस पर इन्फ्लक्स शुरू हो चुके हैं। लोग गाड़ियाँ चलना शुरू हो गई हैं। और ये जो रोड है ना, ये जा रहा है मोहम्मद लेक को, मोहम्मद और सैफुल्ला लेक। और इसके रास्ते में 3-4 अट्रैक्शंस आती हैं, तो ये लोग वहाँ पे जा रहे हैं। तो ये ना पूरा रोड फिर सुबह सुबह ही जो है ना वो चल पड़ता है और गाड़ियों की आम तरफ शुरू हो जाती है। ऑलमोस्ट मैं देख चुका हूँ, 5 मिनट से बैठा हूँ, 15 से 20 गाड़ियाँ गुजर चुकी हैं, हो चुके हैं। ये हमारे भाई हैं जी। ये जहाँ पे हम रात को रहे ना, यहाँ पे जंगल में, यहाँ पे जो कैंप लगे हुए हैं, ये इन भाई की ने लगाए हुए हैं। ये कैंप विलेज जो है ना, वो इस भाई ने बनाया हुआ है, टेंट विलेज जिसे हम कह सकते हैं। तो ये सेटअप सारा इनका है। तो आज की रात जो है वो बहुत प्यारी रात गुजरी है। मतलब इतनी अच्छी और प्यारी नींद हमें कभी नहीं आई जितनी यहाँ पे आई है। तो ये है कि आप जब भी कभी नेचर को एंजॉय करना चाहें, थोड़ा सा शहरों की शोर शराबे से तंग आ जाएं, तो इस तरह की टेंट विलेज में आके रात गुजारें। ये जो है ना आपकी एनर्जी को रीयूनाइट करने के लिए बहुत काफ़ी होगी। एक ही रात इंशाल्लाह आपको जो है ना काफ़ी चीज़ों पे बारी होगी। तो ज़रूर यहाँ पे आए। और फिर ये नेचुरली जो है ना बिल्ड किया हुआ, ये कुदरती तौर पे उगा हुआ ये जंगल है ओशो फॉरेस्ट। ये काफ़ी रिनाउंड है कालाम में। कालाम की सबसे नज़दीक तरीन डेस्टिनेशन जो है वो यही है। और यहाँ पे आप बड़ा अच्छा जो है ना रात गुजार सकते हैं। बियॉन्ड दी ओरिजिन पे शहबाज अहमद मैं आपसे मुखातिब हूँ, ओशो फॉरेस्ट कालाम से। और एक बेहतरीन कैंप विलेज में रहने के बाद, एक अच्छी सी नाइट गुजारने के बाद ना, हमें यहाँ पे एक भाई मिले। काफ़ी देर से रुबाब की आवाज़ आ रही थी हमें अपने कैंप में। तो जैसे ही मैं बाहर निकला हूँ तो बड़ी मुदर किस्म की और बड़ी जो है ना अच्छी सी आवाज़ जो है ना वो हमें मिली है। तो ये रुबाब जो है ना, ये बजाना हर किसी के बस की भी बात नहीं है। ये एक लोकल टैलेंट है। तो भाई आप फिर हमें क्या सुना रहे हैं आज, अल्लाह खैर करे तो? लाट से पे खबर का, हाँ जी, बड़े वो चला है आपके इस ना। तो चलें बिस्मिल्लाह करें फिर। अब ना वो हमें ज़रा एक और सुना दें, वो दिल लगी वाला सुना दें। नहीं ये भाई एक ट्यून चेंज कर रहे हैं, ज़रा दूसरी ट्यून में भी सुनते हैं फिर ज़रा सुना बस मदद में।
ठीक। अच्छा जी, ओशो फॉरेस्ट में ना बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हमने चेक करना था आज, लेकिन चूँकि सुबह सुबह ना हमें ज़रा अर्जेंटली कॉल भी एक आ चुकी है, उसको भी हमने जो है ना रिस्पॉन्ड करना है। रात को एक भाई हमें यहाँ मिले थे, इन्होंने ना ऐसे किया हुआ है कि अर्तुगरुल गाजी का जितना भी सेटअप है ना, इसको खुद ही इन्होंने, वो खुद ही बताएंगे आपको उन्होंने क्या किया हुआ है। तो मैं ज़रा आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद भी इनसे बात। ये सारा जी अर्तुगरुल गाजी जो है ना, मैं आपको दिखाता हूँ, जो तुर्किश ड्रामा है उसके सारे करेक्टर्स को ना इन्होंने खुद ही डिज़ाइन किया हुआ है यहाँ पे। ये देखिए, उस्मान बाला खातून के साथ तस्वीर बनाएं और उनको तीर अंदाजी करें, तुर्किश तीर अंदाज अपने अंदाज में करें। ये कॉस्ट्यूम्स हैं उनके, ये वो जो पबाया टाइप होता है उनका तुर्किश खवातीन का, और ये फर देखें, इसको बिल्कुल उन्होंने ना मतलब शो कॉपी किया है यार। काफ़ी चीज़ें आइडेंटिकली जो है ना बिल्कुल सेम है। तो ये जंगल में ना, ये पीछे आप देख सकते हैं सारी चीज़ें। तो ये ज़रा भाई से पूछ, ये देखें जी, ये बंदा को सार और मर्द को इस्तानी की जो बातें हुई हैं ना, वो ऐसे नहीं हुई। ये देख लें आप, ये बच्चे जो है ना जंगजू टाइप बच्चे हैं। उस्मान भाई जी, ठहरे ठहरे ठहरे, चलें जी, उस्मान भाई ले रहे हैं जी निशाना। दौर लगे नहीं है, किधर है उस्मान भाई? ये देखें जी, मैं जरा निशाना लेने लगा हूँ। ये जो ना बैलून्स इनपेट करना है, ये हमारी टीम देख रहे हैं, इसमें हर एज के बंदा है। ये बंदे जो नॉर्थ में जो है ना, जिन्होंने कोई जगह नहीं छोड़ी, यहाँ से 5 फीट के फासले से किसी से भी निशाना नहीं लग रहा। आखिर में जनाब फिर वो बच जाते हैं इमरान साहब, देखते हैं जी वो क्या करते हैं। जल्दी करो बेटा, जल्दी करो। वो कर लेता है, उसका निशाना बहुत है यार। वो तुम्हारा भी मिस हो गया। वो देखो जी, वो जो ओनर है उसने लगा के वो चेक करा रहा था यार। वो मुझे पंजाबी कहावत याद आ गई है, तो निशाना जब इसका भी नहीं लगा ना, तो वो कहता है कि तुसी इंज लांदे जे। देखते हैं, वो इमरान भाई ने दरख्त पे मार दिया है। वाह, नासिर भाई लगाने लगे जी, हमारे नासिर भाई, माया नाज। ओ नासिर भाई ने मारा तो है, लेकिन काफी करीब। भाई थोड़ा 2 कदम और पीछे हुए हैं कि मैं दूर से निशाना ले रहा हूँ। वेरी गो। और मुराद भाई ने आखिर गुब्बारा। अच्छा, अर्तुगरुल गाजी का जो सेटअप है ना, ये भाई ने लगाया हुआ है सारा। इन्होंने जो रात को मेरी बात हो रही थी इनसे, ये कह रहे थे कि हमने सारा इसको जो है ना खुद ही बनाया है। ये आप कैप देख सकते हैं, ये जो इन्होंने पहनी हुई। अच्छा, ये भाई ना आपको खुद ही बताएंगे, जरा मैं इनसे पूछता हूँ। अस्सलाम वालेकुम भैया, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र जी, आप खैरियत से हैं? क्या क्या जी जी, अस्सलाम वालेकुम भैया, क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, खैरियत से। तबीयत ठीक है आपकी? ठीक है जी, खैरियत से। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। बड़ा जंगल में मंगल बनाया हुआ है आपने जी। बस जी कोशिश कर रहे हैं कोई नया आइडिया लेकर आने की। अच्छा, बड़ा मज़ा आया है वैसे, क्योंकि जैसे ही हम यहाँ से इंटर होते हैं ना, तो ये करेक्टर्स आपने सामने लगाए हुए हैं, बिल्कुल, तो वो बड़ा अच्छा लगता है कि सामने से नज़र पड़ती है। क्योंकि ये अर्तुगरुल गाजी जो है, ये काफ़ी फेम तो है इसमें जी। खासकर ये जैसे नौयान है, नौयान बड़ा फेवरेट लोगों का विलन रहा हुआ है। हाँ, उस्मान में इसमें, हाँ, उस्मान में था। ठीक है, अब ये हमने तीरंदाजी के लिए इसका इस तरह से है कि हेडशॉट लगाएंगे तो इसकी गर्दन उड़ जाएगी। ठीक है, तो इसी तरह तस्वीरों के लिए ये कॉस्ट्यूम्स तैयार किए हुए। ये इसको सरपोश बोलते थे तुर्की में, खवातीन जो पहनती बेटा साइड में वो सरपोश इसको कहते हैं। इसी तरह से ये आप टोपी देख सकते हैं। ये जेंट्स का हमने पूरा वो सामने भी आपके लगे या पूरा ड्रेस है, ठीक है, जेंट्स के। और ये सब जी हमने कुछ मतलब सिंथेटिक में काम नहीं किया हुआ, सब कुछ ओरिजिनल है। अच्छा, ओरिजिनल लेदर में। अच्छा, ये एनिमल फर इसकी सारी इम्पोर्टेड, मतलब सारा ये हमने खुद तैयार, ये बाजार से ली हुई है, उस तरह की चीजें नहीं है। अच्छा, ये सारे हमने खुद तैयार किए। ये आपका थोड़ा सा इसमें बता दें कि आप मतलब इसको कैसे तैयार करते हैं? इसको चीज़ें आप परचेज करके घर में तैयार कर रहे हैं या कहीं पे आप ऑर्डर दे के? नहीं, जी खुद ही शौक से घर में तैयार। अच्छा, सारा कुछ खुद ही कर रहे हैं? सब माशाल्लाह जी, ये बड़ी एफर्ट है आपकी। बस जी इसी तरह से ही है। अच्छा, चले आए जी, जरा देखते हैं भाई के साथ एक लगाते हैं फिर निशाना, हम भी देखते हैं फिर क्या बनता है। अच्छा, पहले तो ये देख लें, ये भाई आपको छोटे नीचे हो जाओ,
अच्छा ये भाई ना पहले ये लगाते हैं। अच्छा क्या करना होगा हमें? ये सर इधर आ जाइए। अब ये हैं जी नयान साहब, अच्छा ये इस्लाम के ये बड़े दुश्मन मंगोलों में से थे। जी जी। ठीक है, ये जो नयान है ना, हम इसका हेडशॉट करेंगे यहाँ से, तीर तीर मारेंगे वहाँ पे। अब कोशिश करेंगे कि इसको लग जाए। मतलब ये बड़ी अच्छी है, इन्होंने करेक्टर्स भी वो रखे हुए हैं जो विलन्स है ना, विलन्स को लिया हुआ है। तो वो एक जो है ना वो जाता है उसमें अब ये भी। जैसे दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं, ये विलन, इधर वाली विलन है, उधर बाला खातून है। अब वो खंजर रखा हुआ है। ठीक है, आपने विलन को हेडशॉट लिया तो आपने बाला को बचा लिया। ठीक है, गुड गुड। मतलब वो उसका हेडशॉट लेंगे, उसकी गर्दन गिर जाएगी और इस तरह से। नहीं जी, चलो जी हम ट्राई। लेफ्ट हैंड आप इधर रखेंगे। सही। ठीक है, इस तरह से बाइक की जैसे ग्रिप होती आप जरा भैया आगे हैं, मैं आपको इधर ये भाई दिखा रहे हैं आप पोजीशनिंग। तो ये तीर, ये जरा कमान की पोजीशनिंग देख लेंगे, तीर को फिक्स कैसे करना है ये भाई बता रहे हैं। है। आप इधर से। सही है, वो पीछे से उसके वो आ रहा। अच्छा, ये जी लेफ्ट हैंड इधर, फर्मली उसको टाइट कर ले वहाँ से। सही है। और सिर्फ ये दो मतलब एक उंगली और आपके थंब का काम है। अच्छा ठीक है, तारों को नहीं पकड़ना, यहाँ से आपको छोड़ना आसान रहेगा। सही। अब ये पकड़ के आपने इसको पुल करना है। ये मतलब बिल्कुल बच्चों वाले भी नहीं है। ठीक है, ठीक है। ये जब तीर नया लेते हैं ये बहुत शार्प होता है। हाँ, हमने सही। गेम के लिए इसको स्मूथ किया हुआ है। थोड़ा वो है अभी हाँ, उसका वो नहीं है। ठीक है, अच्छा, तो वो चले मैं ट्राई करता हूँ जी। पहले हमारा निशाना हटा गया है, अब दूसरा निशाना ट्राई है मेरी। तो ये यहाँ तक लाते हैं आप या थोड़ा ये और? उंगली हटाएंगे। अच्छा, अब आप सब कुछ ना एक लाइन में करें, अपना टारगेट सेट करें। ऊपर ये यही से स्मूथली वो नहीं है, दूसरी वाली कमान नहीं है जिसमें वो उसको जब सेट होता है तो मेरा तो तीर पता ही नहीं किधर चला गया। बस खैर है, वो भाई ट्राई करेंगे। मैं शूट करता हूँ ज़रा। कॉन्सेप्ट ये दिया हुआ है बेसिकली। अभी तो मुराद भाई ट्राई करेंगे, हम इनको ट्राई करवाते हैं। कॉन्सेप्ट ये है ना, जैसे भाई बता रहे हैं कि ये बाला हाथों है और जो ये उन्होंने उनके रखा हुआ है ना तीर, तो वो विलन है। तो एक्चुअली कॉन्सेप्ट ये है कि आपने विलन को हिट करना है और जो बाला जो हीरोइन है उनको बचाना है, मेन कैरेक्टर जो है उसको बचाना है। तो ये उन्होंने ना उससे एब्रीवेट किया हुआ है सारा अर्तुगरुल गाजी से। तो ये इस जंगल में ना ओशो फॉरेस्ट जो है ये काफ़ी बड़ा जंगल है। और मुराद भाई ने हिट कर लिया जी, और मुराद भाई ने पहले ही निशाने पे अच्छा हिट किया है जी। गर्दन उड़ा दी दुश्मन, गर्दन उड़ा दी है जी मुराद भाई ने। मुराद भाई का बड़ा ही प्यारा। और बाकी भी ये कैरेक्टर्स हैं आपके जी। ये तो साथ में विलन इसी तरह से। ठीक है, ये तो आपको बता दिया हेडशॉट। फिर ये है जी इस तरह से पिक्चर्स के लिए। ठीक है, ये जिस तरह कोई कपल होता है। ठीक है, उस्मान साहब की जगह खुद आ जाए। ठीक है, इधर बाला खातून की जगह आ जाएंगे। वो सारा नीचे तक आपका देखिए, बाकी वो उसी ड्रेस के अंदर वो आपका उसी अच्छा वो सर है वो पिक्चर यानी कि आप पिक्चर आपके उसमें आ जाएगी। इसी तरह वो कबीले के साथ खिंचवाना चाहें तस्वीर, उधर उस्मान साहब की जगह खुद आ जाए, बाकी टीम तैयार है। अच्छा गुड यार, ये तो अच्छी चीज़ है। ये पिक्चर मैं लेना चाहूँगा, वैसे मुझे जाना चाहिए वहाँ पे। जी ओशो फॉरेस्ट से आज की रात गुजारने के बाद दिन में जो कुछ भी हम देख सकते थे, सुन सकते थे, वो हमने किया है। जो कुछ अब इसके आगे काफ़ी चीज़ें हैं ओशो फॉरेस्ट में। साइकिलिंग है, जिप लाइन है, और भी बहुत सी चीज़ें हैं। लेकिन ये है कि हमने फ़िलहाल निकलना है ममदोड लेक की जानिब। तो गाड़ी हमारी तैयार है, भैया हमारे आ चुके हैं। तो अभी चलते गाड़ी में निकलते हैं। उसके बाद फिर ये है कि जब ममदोड लेक और सैफुल्ला लेक से हम वापस आएंगे तो फिर आगे जो है ना यहाँ पे जो चीज़ें रह गई हैं हमारी उनको एक्सप्लोर करेंगे। तो मीनवाइल ओशो फॉरेस्ट आप बैकग्राउंड में मेरी देख सकते हैं, बहुत बड़ा जंगल है ये जी। गाड़ी हमारी तैयार है, सब दोस्त जो है ना गाड़ी में बैठ चुके हैं। और ये भाई हैं कल से हमारे साथ हैं माशाल्लाह, बहुत ही नफीस, बहुत ही बाइखलाक बंदे हैं। और ये गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं। और ये इमरान भाई हैं, दोस्त तीनों बैठ चुके हैं। ज़रा मैं आपको देता हूँ उनकी। ये इमरान भाई हैं, उस्मान भाई, मुराद भाई
और पीछे नासिर भाई और उनके साथ भैया है। तो हम सब जो है ना अभी निकल रहे हैं माउंटेन लेक की तरफ। तो अल्लाह पाक खैर फरमाए जी, निकलते हैं।